Hello friends, welcome back to the best DLR set series by Team PrepZone. Hope you guys are enjoying these daily sets that we have started so as to boost up your confidence in the LRDI. I'm sure these kinds of sets you would not find in any books, and I think a couple of students pinged me, sir, ye sets aap kaise banate ho, kya banate ho, can we have any book which has all of these sets? So guys, as of now, there is, like, in my experience, as far as I have read, I did not find any single book that has good level of sets, क्योंकि CAT में DLR थोड़ा सा difficult आता है, right? It is slightly advanced and tricky. And there is no syllabus of DLR. The idea is that you get exposed to as many varieties of set as possible. Hence, I'm trying to build new sets and build new variations basis what my experience is in dealing with CAT का DLR. ठीक है, and also if you want to get access to many of such sets and cover the entire LRDI portion, you can register for this batch, which is starting soon. We will also have demo sessions of VRC this weekend and QA next weekend. So if in case you want to attend the demo session, you can ping me on my number. So this is the feedback of the last 2 years. And today's set is a very, very interesting set. It has important concepts of number system involved in this set. So pause the video, attempt this set, and only then have a look at the solution. After attempting, comment whether you were able to solve it or not. Guys, I'm seeing lesser number of comments day by day. Does it mean that you guys are not attempting it? If you're attempting it, do not miss to comment. That is the only way in which I can track you and can help you personally. ठीक है, so comment ki kitne time mein hua, agar hua to, nahi hua to, what is the learning? That is very important. And do not forget to share it with your friends. Okay, so let's look at the question. This is a set and these are the three questions. It asked me, what is the actual size of English ka class? DLR kaun padhata hai? And this question, okay? Because it's specific question, so this implies, and there are no options, so this implies this set has to be solved in a one-to-one mapping. So let's have a look at the question. PrepZone faced numerous challenges in moving to their new batch schedule this year. Just as academic coordinator Mr. Shubham thought he had solved all the scheduling glitches, several teachers, including Apurva, यहाँ से मुझे क्या समझ में आया कि Apurva is a teacher, right? That is the reason of having this information. Pointed out that the number of desks in their room did not correlate with the number of students in their largest class. ठीक है. So I think this is, it means कि there is a problem in the terms of number of desks and students. या तो students ज़्यादा है, student कम है. And desk and number of students का match नहीं हो पा रहा है in their largest class, ठीक है, जितना maximum students आ सकते हैं. The overworked Mr. Shubham assigned the two humanitarian teachers involved, English and GK को मैं humanitarian subjects कह रहा हूँ, to gather the information, and two analytical teachers QA and DLR to work out a solution. Which means in total there are four teachers, जिसमें से एक teacher Apurva है. It was also known that the total desks are sufficient to incorporate all the students. ठीक है, इसका मतलब चारों हमारे पास चार सब्जेक्ट्स है, राइट? इंग्लिश, जीके, क्यूए, डीएलआर. इफ यू हैव रेड द सेट, तुमको समझ आएगा कि चार अलग अलग क्लासेस होगी. एंड इट इज सेइंग कि टोटल नंबर ऑफ डेस्क तो सफिशियंट है. इसका मतलब जितना टोटल नंबर ऑफ क्लास साइज होगा, दैट इज इक्वल टू द टोटल नंबर ऑफ डेस्क. वहां पे कोई इशू नहीं है, राइट? बिकॉज द टोटल डेस्क आर सफिशियंट टू इनकॉर्पोरेट ऑल द स्टूडेंट्स. Committing the vision of personalized attention, no teacher had more than 30 or less than 20 in their largest class. Okay. By the way, this set was created by me, so I hope you enjoy solving this set. So yeah, committing the vision of personalized attention, no teacher had more than 30 or less than 20 in their largest class. Okay, which means largest class में बच्चे कितने हैं? 20 से 30 के बीच में. And each largest class was of a different size. The QA teacher pointed out that the original number of desks in the four rooms for four consecutive numbers. Okay, ठीक है, चार consecutive numbers है number of desk. ठीक है, use the following clues to determine the subject taught, the largest class, and the original number of desk in the room of four teachers. ठीक है, which means मुझे ये बताना है कि यार कौन सा teacher कौन सा subject पढ़ाता है, उसमें कितनी desk थी और कितने largest class में स्टूडेंट्स थे. ठीक है, आई हैव टू फाइंड दीज फोर वेरिएबल्स यूजिंग द इंफॉर्मेशन दैट इज गिवन टू मी. चलो ठीक है, फाइन. सो लेट अस
proceed with the information and try to extract whatever information I can. Again, this is a very, very classy set. So stay with me and stay focused. Point number one is the number of students in each teacher's largest class has at least 6 whole number divisors. I hope before going to these hints, you are clear with the problem, right? Problem kya keh raha hai ki yaar, mere paas na 4 teachers hai, right? चारों टीचर एक किसी ना किसी सब्जेक्ट को पढ़ाते हैं, या तो कोई क्वांट पढ़ाएगा, कोई डीएलआर पढ़ाएगा, कोई इंग्लिश पढ़ाएगा, या कोई जीके पढ़ाएगा। ये 4 सब्जेक्ट्स हैं मेरे पास, ठीक है। कोई फैकल्टी, फॉर एग्जांपल, लेट्स अज्यूम कि प्रशांत सर जीके पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अभी वो एक ऑफलाइन क्लास में पढ़ा रहे हैं जीके, विच मीन्स वहां पे कुछ डेस्क है, क्लास के अंदर कुछ टेबल्स है जहाँ पे बच्चे बैठ सकते हैं, ठीक है। एंड कुछ साइज ऑफ द स्टूडेंट्स है जिन्होंने जीके की क्लास के लिए एनरोल किया है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये हो रहा है कि जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिन्होंने जीके के लिए एनरोल किया है, दैट इज नॉट इक्वल टू द नंबर ऑफ डेस्क इन द क्लास। इसीलिए देयर इज अ प्रॉब्लम इन द मिसमैच ऑफ डेस्क एंड द क्लास साइज, एंड दैट इज द प्रॉब्लम दैट आई एज अ कोऑर्डिनेटर, एकेडमिक कोऑर्डिनेटर, हैव टू रिजॉल्व। सो आई होप द प्रॉब्लम इज क्लियर। नाउ हिंट नंबर 1 सेज द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन ईच टीचर्स लार्जेस्ट क्लास, ओके, हैज एट लीस्ट 6 होल नंबर डिविजर्स, ठीक है। और मुझे इतना भी पता था कि स्टूडेंट्स कितने, 20 से लेकर 30 तक ही है, उससे ज्यादा नहीं है, ठीक है, और लेस देन 20, करेक्ट, ठीक है। तो एक बार मैं देखता हूँ, ठीक है, आई हैव रेड दिस इंफॉर्मेशन, लेट अस मूव फॉरवर्ड। रजत कॉन्ट्रीब्यूटेड और रिसीव्ड एग्जैक्टली 2 डेस्क। रजत ने या तो कॉन्ट्रीब्यूट किया है या उसने रिसीव किए हैं 2 डेस्क, ओके। आई डोंट नो कि कॉन्ट्रीब्यूट किया है या रिसीव किया, बट एग्जैक्टली 2 डेस्क उसने किया, विच मीन्स रजत के केस में number of desk is equals to number of students in the largest class size plus minus 2, right? या तो बच्चे, 2 बच्चे ज्यादा होंगे इसलिए उसको डेस्क की जरूरत पड़ी होगी, तो उसने 2 डेस्क रिसीव कर लिया होगा रजत ने, और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम होंगे तो उसने कॉन्ट्रीब्यूट कर दिया होगा कि मेरे पास 2 डेस्क एक्स्ट्रा है, आप ले जाओ, जहां पे जरूरत है वहां जाके लगा दो, ठीक है। नाउ पॉइंट नंबर 3, द टीचर हु ओरिजिनली हैड 25 डेस्क कॉन्ट्रीब्यूटेड एट लीस्ट 1, ओके। तो वो कह रहा है कि जिसके पास पहले 25 डेस्क थे उसने कम से कम 1 डेस्क तो कंट्रीब्यूट किया है, ओके। तो ऐसे मुझे समझ में आ गया कि स्टार्टिंग में किसी के पास तो 25 थे, और वन इंफॉर्मेशन दैट वाज गिवन टू मी वाज कि ओरिजिनल नंबर ऑफ डेस्क इन 4 रूम्स फॉर 4 कॉन्सिक्यूटिव नंबर, ठीक है। अ फीमेल टीचर ऑफ ह्यूमैनिटीज हैड द मैक्सिमम नंबर ऑफ डेस्क, ओके। एक टीचर था कोई ह्यूमैनिटीज का, ह्यूमैनिटीज बोले तो इंग्लिश एंड जीके का कोई एक फीमेल टीचर है जिसके पास मैक्सिमम नंबर ऑफ डेस्क है, ठीक है। Both humanities teachers needed desk, ठीक है। जो भी humanities की teachers है उनको desk और चाहिए। इसका मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पे students ज्यादा है और desk कम है, इसीलिए उनको desk और चाहिए। और neither analytical teachers needed desk, इसका मतलब 2 में से किसी भी analytical teacher को desk नहीं चाहिए। This implies analytical teacher have a desk surplus, यहाँ पे बच्चे का हमें desk ज़्यादा है, and humanities teachers have student surplus, वहाँ पे बच्चे ज़्यादा है, वहाँ पे desk चाहिए, ठीक है। So ये मुझे clear हो गया। It means जिसके पास desk ज़्यादा होगी वो बंदा अपना desk contribute करेगा जिसको ज़रूरत है, right? So I can conclude कि यार humanities teacher वाले हैं उनको desk मिलेगी analytics वाले teacher से, ठीक है। तो जो क्वांट और डीएलआर के टीचर्स है वो इंग्लिश एंड जीके वाली टीचर्स को अपनी अपनी डेस्क कंट्रीब्यूट कर देंगे ताकि ओवरऑल चीजें मैच कर जाए, ठीक है। द इंग्लिश टीचर कंट्रीब्यूटेड और रिसीव्ड एग्जैक्टली 4 डेस्क। अभी मुझे पता है इंग्लिश टीचर है तो वो ह्यूमैनिटीज का टीचर है तो वो कॉन्ट्रीब्यूट तो नहीं कर सकता, इसका मतलब वो रिसीव ही करेगा, ठीक है। ह्यूमैनिटीज टीचर ओरिजिनली हैड एग्जैक्टली 24 डेस्क एंड शी इज नॉट प्रबीनु, ओके। बाय द वे प्रबीनु इज RVRC ma'am, ठीक है, but yeah, don't be biased in solving this set by the name of the faculty members. यहाँ पे set कह रहा है कि जो humanities का teacher है originally had 24 desk, okay. और मुझे एक information और थी कि यार एक और जो female teacher है humanities का, she had the maximum number of desk, ठीक है। Now Prashant contributed the maximum desk, इसका मतलब Prashant या तो quad पढ़ाता है या DILR पढ़ाता, right? Because why? Because analytic टीचर्स ही वो है जिनके पास डेस्क ज्यादा है एंड दे कैन कॉन्ट्रीब्यूट, राइट, जो मैंने पहले बताया था व्हाइल डिस्कसिंग पॉइंट नंबर 5। देन देयर वर ओरिजिनली मोर डेस्क इन द डीएलआर रूम देन इन द क्वांट, ओके।
So again, it's a very, very complex and a lot of confusion is there in this puzzle. So let us solve this set. इसको सॉल्व करने में काफी मजा आने वाला, ठीक है? So I know यार कि कहीं भी ना मुझे सबसे पहले तो I think एक टेबल बनानी बहुत जरूरी होगी, right? तो मुझे पता है कि मेरे पास चार सब्जेक्ट है, ठीक है? Let us form a table, ठीक है? ये for example this is quant, say this is DILR, और क्या सब्जेक्ट्स है? English and GK. I have four subjects, ठीक है? और अभी मुझे क्या करना है? I have to map them. किससे मैं मैप करना है? एक तो मुझे नाम बताना पड़ेगा कि यार कौन सा फैकल्टी जो पढ़ाता है, एक मुझे बताना होगा नंबर ऑफ डेस्क, कितने डेस्क है, एक मुझे बताना होगा साइज कितना है, मतलब साइज ऑफ द लार्जेस्ट क्लास, ठीक है? ये तीन इंफॉर्मेशन आई हैव टू मैप कि किसमें कितने ज्यादा बच्चे हैं एंड डेस्क कितनी थी ओरिजिनली, ठीक है? सो दिस इज माई टेबल दैट आई हैव मेड. आप टेबल को किसी भी और फॉर्मेट में बना सकते हो. दिस इज अगेन जस्ट वन रिप्रेजेंटेशन दैट केम टू माई माइंड व्हाइल सीइंग दिस प्रॉब्लम, जो प्रैक्टिस से आपके भी माइंड में आएगा कि टेबल कैसे बनानी है, ठीक है? सो आई नो कि कहीं पे भी कुछ भी कॉन्क्रीट इंफॉर्मेशन नहीं गिवन है, राइट? एक्सेप्ट आई थिंक इंग्लिश का भी कॉन्क्रीट नहीं था, राइट? इंग्लिश में सिर्फ ये पता है कि दे कॉन्ट्रीब्यूटेड और रिसीव्ड एग्जैक्टली फोर, राइट? तो मुझे ये पता है कि यार ये जो डिफरेंस है ना इन दोनों का, दिस इज फोर, ये फोर का डिफरेंस है, बट मुझे ये नहीं पता कि वैल्यूज कितनी एग्जैक्ट, ठीक है? सो लेट अस सी, पॉइंट नंबर वन इज समथिंग जो अभी तक मैंने एक्सप्लोर नहीं किया, बिकॉज आई डोंट नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पॉइंट नंबर फोर. सो लेट्स सी, द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन ईच टीचर्स लार्जेस्ट क्लास हैज एटलीस्ट सिक्स होल नंबर डिविजर्स. अगेन थोड़ा सा मैं नंबर सिस्टम रिवाइज करा देता हूँ फॉर दो स्टूडेंट्स हु आर नॉट कॉन्फिडेंट ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ डिविजर्स. नंबर ऑफ डिविजर्स क्या होते हैं? इट इज सेम एज नंबर ऑफ फैक्टर्स, राइट? आपने 18 के फैक्टर्स निकाल दिए कि भाई 6 फैक्टर्स है. अभी फैक्टर्स हम कैसे निकालते हैं? सो व्हाट वी डू इज, जैसे 18 है, ठीक है? आई थिंक मैं, चलो ठीक है, आई थिंक न्यू स्लाइड नहीं आ पाएगा. हाँ करेक्ट, आई जस्ट डू सम रफ वर्क हियर. जैसे 18 है, सो आई डू द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 18. 18 इज 9 इंटू 2, विच इज नथिंग बट 2 इंटू 3 स्क्वायर, ठीक है? दिस इज द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 18. Now, how do I calculate the number of divisors or factors? कुछ भी बोल लो. I say कि यार जितने भी prime numbers है, right, उनकी जो power है, for example, 2 की power कितनी है? 1. So you do, जो भी power है, उसमें एक एक add करके multiply करते जाओ. So 2 की power is 1, the power of 2 is 1, so I'll do 1 plus 1 into the power of 3 is 2, so I will do 2 plus 1, which is 3. So 3 into 2 is 6. So it has 6 factors, और मैंने यहाँ से किया भी check. Which means, जो भी नंबर गिवन होगा मैं उसका प्राइम फैक्टराइजेशन करूंगा. से दिस इज एक्स टू द पावर ए इंटू वाई टू द पावर बी इंटू जेड टू द पावर सी, देन द नंबर ऑफ फैक्टर्स विल बी ए प्लस वन इंटू बी प्लस वन इंटू सी प्लस. आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, ठीक है? नाउ लेट मी जस्ट रब दिस और मैं भी आगे बढ़ता हूँ, ठीक है? सो द क्वेश्चन इज कि कम से कम 6 फैक्टर्स होने चाहिए. 6 से ज्यादा भी हो सकते हैं, 7 भी हो सकते हैं, 8 भी हो सकते हैं, आई डोंट नो, बट कम से कम 6 होने चाहिए, ठीक है? और मुझे पता है कि जो नंबर्स होंगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैज टू बी समवेयर बिटवीन 20 to 30, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन मुझे यहाँ गिवन था, राइट? कि नो टीचर हैड मोर देन 30 और लेस देन 20 इन देयर लार्जेस्ट क्लास, ठीक है? सो एक बार ट्राई करते हैं कि इसमें से 20 से 30 के बीच में कितनी वैल्यूज है जिसके 6 से ज्यादा फैक्टर है. दिस वी विल डू ओरली. 20 के फैक्टर्स, how do I calculate? 20 is nothing but 5 into 4. तो इसका format same बन रहा है, 5 into 2 square. So number of factors are 6, which means 20 हो सकता है number of students in the largest class. 21 is 3 into 7. So number of factors is 2 into 2, 4. 21 नहीं हो सकता. 22, 2 into 11, number of factors are 2, नहीं हो सकता. 23, 1 into 23, right? So number of factors are again 4. Prime factorization करना है, so it is 23 only. So number of factors is 2. Again, it is not possible. 24 हो सकता है क्या? 8 into 3, so it is 8 is 2 cube, so 4 into 2, 8 factors है. तो 24 is possible. 25 possible नहीं है. 25 is 5 square, which means 3 factors. It is not possible. 26, 2 into 13, so 14, so 4 factors. Again, it is not possible. 27, 3 cube. So 4 factors, it is not possible. 28, 4 into 7. So yes, again, it is possible. It will have 6 factors. 29, not possible. It's a prime number, so it will have 2 factors, 1 and 29. And 30, it is absolutely possible. Why? Because 30 is nothing but
5 into 6, which is 2 into 3 into 5. So number of factors is 2 cube. That is it. So yes, it is greater than 6. So yahan se, what is the important insight that I have received? That I only have 4 numbers, right? Jisme the number of divisors is greater than 4. And I know ki size mein I had to enter 4 values. So yahan se I can definitely infer that these numbers have to be either 20 or 24 or 28 or 30. I hope this is clear. Now I know ki number of desks were basically consecutive numbers. So maine maan liya this is x plus 1, this is x plus 2 and this is x plus 3. ठीक है, लेट द 4 consecutive numbers बी x, x plus 1, x plus 2 and x plus 3. तो उन सबका सम कितना हो गया? 4x plus 6. अब मुझे इतना पता है कि मुझे कोई भी एक्स्ट्रा डेस्क नहीं दी चाहिए. इट वॉज गिवन टू मी, विच मीन्स द नंबर ऑफ डेस्क हैज टू बी इक्वल टू द नंबर ऑफ इज शुड बी इक्वल टू द साइज ऑफ द लार्जेस्ट बैच ऑफ द स्टूडेंट्स, राइट? विच मीन्स इन चारों का सम हैज टू बी इक्वल टू 4x plus 6, राइट? Why? Because I don't need any desk. So yahi se shuffling okay. Number of desks will be equals to the size of the batches, which means 20 plus 24 plus 28 plus 30. Iska sum has to be equals to 4x plus 6. Iska sum kitna ho gaya? 8 plus 4, 12, 1. So this is 6 plus 4, 1002, which means 4x is equals to 96. So x has to be equals to 24, which means the value has to be 24. 25, 26 and 27. These are the 4 values in the number of tasks. ठीक है, values क्या होगी? मैं दोबारा लिख देता हूँ. 24, 25, 26 and 27 are the values. And sizes कितनी है मेरी? 20, 24, 28 and 30 is the size. Hope this is absolutely clear. This was the most important point of this set. And if you are able to do this, now let's try to use all the information. ठीक है, फेयर. सो आई थिंक व्हाट इज गिवन टू मी इज यहाँ पे वन इंफॉर्मेशन दैट वाज गिवन टू मी वाज कि अ फीमेल टीचर ऑफ ह्यूमैनिटीज हैड द मैक्सिमम नंबर ऑफ डेस्क. ठीक है, डेस्क ये है एंड दिस इज द साइज ऑफ द स्टूडेंट्स. तो मुझे ये पता है कि ह्यूमैनिटेरियन में जो एक टीचर है उसके पास 27 डेस्क तो है. ठीक है, तो यहाँ से आई हैव इन्फर्ड दिस इंफॉर्मेशन, सो आई विल जस्ट चेक दिस वैल्यू. आई हैव ऑल्सो यूज दिस. ठीक है, नाउ लेट्स सी एनी अदर वैल्यू. करेक्ट, आई हैव आल्सो यूज्ड दिस, आई नो दिस इज द कॉन्सेप्ट. करेक्ट, सो अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग दैट वाज गिवन टू मी वाज अ ह्यूमैनिटीज टीचर ओरिजिनली हैड एग्जैक्टली 24 डेस्क एंड शी इज नॉट ट्रिपिंग. ठीक है, तो मुझे ये पता है कि यार एक तो 27 होगा ह्यूमैनिटीज की टीचर और एक 24 होगा, राइट? विच मीन्स 24 या 27 की मैपिंग इंग्लिश या जीके में होगी. ठीक है, आई हैव आल्सो यूज्ड दिस. ठीक है, एंड another thing that is given to me about the humanities is that the English teacher contributed or received exactly 4 desks. Iska kya matlab hai? See, I know ki English and GK ka mapping has to be between 24 and 27, right? Which means English ya to 24 se mapped hoga ya fir English 27 se mapped hoga. Now it is given ki they contribute or receive. I know English teacher cannot contribute because English teacher ke paas बच्चे ज्यादा है एंड डेस्क कम है एज पर दिस इंफॉर्मेशन, राइट? विच मीन्स अगर इंग्लिश टीचर के पास मान लो 27 डेस्क होते हैं, इट मीन्स इसके पास नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का साइज कितना होगा? इट विल बी 31. नाउ आई नो 31 तो यहाँ पे पॉसिबल ही नहीं है. दिस इंप्लाइज इंग्लिश टीचर हैज टू हैव 24 डेस्क एंड नॉट 27. व्हाई? बिकॉज़ 27 होगा तो यह 4 वाली कंडीशन कैन नॉट होल्ड ट्रू. सो मैं इंग्लिश के आगे जाके आई विल राइट 24 एंड इट इंप्लाइज जीके में 27 होगा, राइट? एंड इंग्लिश में बिकॉज 4 डेस्क रिसीव हो रहे हैं, विच मीन्स यहाँ पे साइज ऑफ द स्टूडेंट विल बी 28. अब 27 में भी बिकॉज ह्यूमैनिटीज वाली टीचर हमेशा रिसीव करते हैं, सो 27 से बड़ा नंबर होना चाहिए साइज का. इट कैन बी इधर 28 और 30. 28 इज गॉन, सो हियर इट हैज टू बी 30. ठीक है, अनदर थिंग दैट वॉज गिवन टू मी वॉज जिसके पास 24 डेस्क है दैट इज नॉट प्रवीणु, विच मीन्स दिस इज नॉट प्रवीणु. ठीक है, अभी के लिए मुझे ये इन्फॉर्मेशन पता है. फेयर, तो रजत है मेरे पास एक मेरे पास प्रशांत है, एक प्रवीणु है एंड एक अपूर्वा है. ठीक है, एंड ह्यूमैनिटीज की एक है फीमेल टीचर और दूसरी भी है फीमेल टीचर. सॉरी, आई एम ओनली गिवन कि अ फीमेल टीचर ऑफ ह्यूमैनिटीज हैड द मैक्सिमम नंबर ऑफ डेस्क. करेक्ट, विच मीन्स 27 हैज टू बी मैप्ड टू इधर अपूर्वा और प्रवीणु. ठीक है,
फाइन ठीक है, और कौन सी इंफॉर्मेशन को मैं यूज में ले सकता हूँ अभी? करेक्ट, सो दिस इज गिवन कि ह्यूमैनिटीज टीचर ओरिजिनली हैड 24 डेस्क एंड शी इज नॉट प्रवीणु, ठीक है, ये मुझे गिवन है कि जो 24 से मैप्ड है शी कैन नॉट बी प्रवीणु, विच मीन्स प्रवीणु यहाँ पे होगी राइट, बिकॉज जो ह्यूमैनिटीज की टीचर है इट हैज टू बी अ फीमेल एज पर द इन्फॉर्मेशन दैट इज गिवन टू मी. ठीक है, एक बार मैं और सारी इन्फॉर्मेशन देख लेता हूँ. अनदर थिंग्स दैट आर गिवन टू मी इज कि प्रशांत कॉन्ट्रीब्यूटेड द मोस्ट डेस्क, इसका मतलब प्रशांत कहीं इधर होगा क्वांट या डीआरआर में. सिमिलरली रजत कॉन्ट्रीब्यूटेड और रिसीव्ड एग्जैक्टली 2 डेस्क, ठीक है, यहाँ पे तो एग्जैक्टली 2 का फंडा हो नहीं रहा है, यहाँ पे 4 का गैप है, यहाँ पे 3 का गैप है, विच मीन्स रजत एंड प्रशांत यहाँ पे होंगे, प्रवीणु यहाँ हो नहीं सकती, सो प्रवीणु हैज टू बी इन जीके एंड दिस इम्प्लाइज अपूर्वा हैज टू बी इन इंग्लिश. आई होप दिस इज क्लियर. ठीक है, फेयर. देयर वर ओरिजिनली मोर डेस्क इन द डी एल आर रूम देन इन क्वांट, ठीक है, यहाँ पे अभी कौन सी वैल्यू बची? सी 24 इज डन, 27 इज डन, 25 एंड 26 इज रिमेनिंग एंड इट इज गिवन की डी एल आर में वैल्यू ज्यादा है, सो हियर इट हैज टू बी 26, हियर इट हैज टू बी 25. मैंने सारी इन्फॉर्मेशन यूज में ले ली है. ठीक है, सो आई विल जस्ट चेक, ये 9th वाला पॉइंट भी डन है मेरे लिए. ठीक है, आई हैव ऑल्सो यूज दिस एंड आई हैव ऑल्सो यूज दिस इन्फॉर्मेशन. ठीक, अभी और क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है? कि रजत कॉन्ट्रीब्यूटेड और रिसीव्ड एग्जैक्टली 2 डेस्क, ठीक है, अभी मुझे पता है कि एग्जैक्टली 2 डेस्क का डिफरेंस है, तो 25 से एग्जैक्टली 2 विल बी 23 राइट, बट 23 तो यहाँ ऑप्शन में है नहीं, सो अगर एग्जैक्टली 2 करना है सो रजत हैज टू बी इन डी आई एल आर, ठीक है, एंड दिस 26 हैज टू बी मैप्ड विद 24 का साइज, ठीक है, विच मीन्स द ओनली वैल्यू दैट इज रिमेनिंग इज 20. And I have used this information. This was given ki Prashant contributed the most desk. So Prashant has to be here. Yahan pe iska contribution bhi kitna ho gaya? Plus 5 ka contribution hai. Yahan contribution is plus 2. Yahan pe they have received 4 desk and GK mein ma'am has received 3 desk. So I have filled all the table using every information that was given to me. Theek hai. So now let us jump to the question. Again, this was a very, very beautiful set. Its only concept was figuring out these numbers. If you could figure that out, you'll be able to solve this set. Now the question is, what is the actual size of English class? English ki class ka actual size kitna hai? 28 ka size hai. Actual size of the largest class. So this is 28. DLR kaun padha raha hai? DLR Rajat sir padha rahe. So this is Rajat. Which subjects class had the least difference between the number of desks and the size of the largest class? ठीक है, सबसे कम difference कहाँ है? यहाँ difference is 4, 2, 4 and 3. The least difference is with DILR, जो रजत के साथ है. तो कौन सा subject हो गया? It has to be DILR. So see, answering the questions were a cakewalk if you were able to match and map this table. ठीक है, so do let me know how did you like this set? Was it new to you? Did you learn something new? Also a piece of advice कि आजकल CAT में इसी type के questions आते हैं where you have to apply the concept of your quant on the DLR sets and that makes the set very much interesting. ठीक है, so if and do let me know in the comment section how was it and don't forget to subscribe to the channel and share this with your friends.